जय हिंद एवरीवन। वसुदेवं सुतं देवं कंसचाणुर्मर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरु कृष्णं वंदे जगद्गुरु कृष्णं वंदे जगद्गुरु। इस श्लोक का अर्थ है, कंस और चाणूर का वध करने वाले देवकी के आनंद वर्धन वसुदेव नंदन जगत गुरु श्री कृष्ण चंद्र की मैं वंदना करता हूँ। वेलकम माय डियर स्टूडेंट्स, सो टुडे इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू सॉल्व द क्वेश्चंस ऑफ लेटस प्रैक्टिस 4.9 अगेन व्हिच वी आर गोइंग टू सी द मल्टीप्लिकेशन ऑफ डिविजन्स। सो हियर डेसिमल्स का मल्टीप्लिकेशन हम देखने वाले हैं। We are going to see the multiplication of decimals. So multiply the following as the first question here. Multiply the following. Okay, what is the first question? The first question is 12.96 by 6. 12.96 by 6. Okay, so first of all we have to organize this as 12.96 and we have to multiply by 6, right, like this. Okay, so 6 are 36, 6 9s are 54, 54 plus 3, 57. Okay, so after 2 numbers there is a decimal point, we have to put after two numbers the decimal point here. Now 6 twos are 12, 12 plus 5 it will be 17. Okay, and 6 ones are 6, 6 plus 1 it's 7. So our answer will be 77.76. this is our answer. Okay, so like this the multiplication is very easy, my dear students. This is very easy. Now we are going to see the second number, 1.325 by 8. 1.325 by 8. Okay, so we will set up first 1.325 and we have to multiply it by 8. So 8 5s are 40, 8 2s are 16 plus 4, 20, 8 3s are 24 plus 2, 26. Point बेटा यहाँ लग जाएगा, तीन नंबर के आगे पॉइंट लग रहा है, तो तीन नंबर के आगे हमने पॉइंट लगा दिया। 8 1s are 8 plus 2, 10. So 10.600. So what will be our answer here? Our answer will be 10.600. This is our answer, my dear students. So these are very easy, you can see here. Okay, so let's do the next questions in this exercise. So my dear students, here we had taken the third number and the fourth number sum. Okay, so let's do it. First we will set up this 1424.72 and we have to multiply it by 7. 7 2s are 14, 7 7s are 49 plus 1, 50. Point is before 2 points from the right, before 2 numbers we will write take a point here. Okay, 2 number ke aage point le lenge beta, isme bhi 2 number ke aage point hai, to yahan bhi hum 2 number ke aage point ले लेंगे। 7 4s are 28 plus 5 it's 33. Okay, 7 2s are 14, 14 plus 3 it's 17. Okay, 7 1s are 7 plus 1 it's 8. So our answer will be here
873.04. This is our answer. Okay. Now, fourth number multiplication. Okay. So, how we can do here? 34.123 multiply with 13. Like this. Okay. So, 3 threes are 9. 3 twos are 6. 3 ones are 3. Point will be here. Okay. 3 fours are 12. And 3 threes are 9 and 1, 10. Okay. Now here we will put a 0 and after that we will start. 3, 2. Point will be here only. Point jahan beta point ke niche point rakh dete. 1 ones are 1, 1 fours are 4, and 1 threes are 3. Okay. We will add these because हमें दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना था, तो पहले हमने 3 से मल्टीप्लाई किया और यहाँ लिखा, फिर 1 से मल्टीप्लाई किया, फिर लिखा, हम ऐड करेंगे तो 9 प्लस 0 इज 9, 6 प्लस 3 इज 9, 3 प्लस 2 इज 5, पॉइंट विल बी हियर, 2 प्लस 1 इज 3, 0 प्लस 4 इज 4 एंड 3 प्लस 1 इज 4. सो आवर आंसर इज 443.599, my dear students. This is our answer. Okay, so we are going to do the next sum. So we had taken two questions more here. This is the question number 5 and this is the question number 6 of your exercise. Okay, so let's do it. 6.025 and we are going to multiply it by 19. So first we'll take 9. 9 5s are, it's 45. 9 2s are 18. 18 plus 4, it will be 22. 9 zeros are 0. 0 plus 2, it will be 2. We'll take a point here because yahan par right side se 3 number ke aage point hai. We'll take the point at the same place after 3 numbers from the right. Okay, now 9 6 are, it's 54. Now we will put a 0 here. Now we'll start. 1 5 is a 5, 1 2 is a 2. The point will be just below the same point we had taken in the first step. Okay, 1 0 is a 0 and 1 6 is a 6. Add 5 plus 0 is 5, 5 plus 2 is 7, 2 plus 2 is 4. Okay, the point will be in its place. 0 plus 4, it will be 4, and 5 plus 6, it will be 11. So our answer will be, my dear, 114.475. This is our answer. Okay, so now we are going to solve the sixth number and the last question. Okay, so it will be 6.294. Okay, 6.294, and we have to multiply it by 23. What we can do? First of all, we will multiply with 3. 3 fours are, it's 12. 3 nines are, it's 27. Plus 1, it's 28. 3 twos are 6. Plus 2, it's 8. Point, we will give the point after 3 points like here. 3 6 are, it will be 18 here. Okay, now let's start after putting 0. 2 4s are, it's 8. 2 9s are, it's 18. Okay, 1 will be here now. 2 9s are 18. Point will be there. 2 2s are 4 plus 1, it's 5. 2 6 are, it's 12. We will add 0 plus 2, 0. 8 plus 8, 16. 1 here. It will be 17. Okay. And 8 plus 5 is 13. But 1 is there. That means it will be 14. Okay. 3 plus 1 is 4. And here it's 1. 1, 44 plus 0.762 is our answer. 144.762. So after multiplication of decimals, we are just finding our answers like this. Okay, so this is a very easy method. So we are going to
see the next questions of 4.9. So my dear students, here you are seeing next question 7, 8, 9, 10, 11 and 12 number questions of your exercise right now. So बेटा इसमें आपको मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत ही नहीं है बेटा, जितना जीरो है ना उतना नंबर आप डेसिमल से उस तरफ ले जाएंगे। तो बेटा जीरो कितना है मेरे पास, एक ही है, मींस 10 है। तो जब हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे जहां पर सिर्फ एक जीरो होगा, सिर्फ एक जीरो, तो बेटा उसमें एक नंबर हम आगे लेके चले जाएंगे, मतलब ये 3.7254 की जगह 37.254 हो जाए, 7 उस तरफ चल जाएगा डेसिमल पॉइंट के। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, 37.254। यहां मल्टीप्लीकेशन की आवश्यकता ही नहीं है, नो नीड टू डू मल्टीप्लीकेशन। हियर आल्सो 10 इज देयर, ओनली 10, ओनली 1 पॉइंट विल बी फ्रॉम द लेफ्ट टू द राइट साइड टू द लेफ्ट साइड। ओके, सो 23.926 के जगह में हम लिख देंगे 239.9 को पॉइंट में उस तरफ ले जाएंगे, तो 239.26, बस इतना ही करना है। दैट्स वेरी इजी माय डियर। अब देखिए यहां 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेटा, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो नंबर्स आगे की तरफ जाएंगे। 10 से मल्टीप्लाई करने के समय सिर्फ एक नंबर पॉइंट के आगे चाहता था, अब दो नंबर जाएंगे। जैसे 100 से हम यहां मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सो बेटा ये 7, 2 दोनों नंबर्स पॉइंट के आगे हम ले लेंगे, हमें मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नाउ बेटा यहां अगर हम बात करें तो यहां भी हम 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये 9 और 6 दोनों पॉइंट के आगे चल जाएंगे, तो बेटा ये क्या बनेगा, 496.5। क्या बनेगा, 496.5। सो बेटा जब आप 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो दो पॉइंट जो है ना वो नंबर पॉइंट के आगे जाएंगे। जैसे हमने यहां पर 100 से मल्टीप्लाई किया तो ये डेसिमल के बाद के जो दो पॉइंट्स है ये डेसिमल से आगे चले जाएंगे, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा 10372.0। और जब 100 से फिर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो फिर दो पॉइंट्स आगे चले जाएंगे, 4.965 की जगह क्या हो जाएगा, ये 96 भी आगे चला जाएगा, हो जाएगा 496.5। ओके, सो बेटा इसी तरीके से अगर हम 1000 से मल्टीप्लाई करें तो तीन नंबर जो है वो पॉइंट के आगे जाने चाहिए, बट इस क्वेश्चन में देखें तो तीन है भी नहीं, दो ही है, तो तीसरा एक जीरो जो होगा ना वो लास्ट में हम लगाएंगे। ओके, मतलब हम इसको कैसे लिखेंगे, 1, 2, 3, ये 7, 2 तो आगे आ ही जाएगा, 7, 2 और एक नंबर का सर होगा तो वो हम लिखेंगे जीरो। तो बेटा तीन नंबर जो है वो मेरे पॉइंट के आगे आ गया, अब आप पॉइंट लगा के जीरो भी लिख सकते हैं। तो देखिए पॉइंट के आगे कितना नंबर आया, 1, 2, 3, तीन नंबर पॉइंट के आगे आया। यहां पर भी देखिए तीन नंबर है, ये तीनों के तीनों पॉइंट के आगे आ जाएंगे क्योंकि हम 1000 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो बेटा आ जाएगा 1518.0। तो पॉइंट के आगे ये तीनों नंबर आएगा, तो इस तरीके का अपना आंसर बनता है। तो विदाउट मल्टीप्लीकेशन आप इसके आंसर्स को लिख सकते हो, यू कैन राइट दीज आंसर्स विदाउट मल्टीप्लीकेशन। अगर 10 हो तो सिर्फ एक नंबर को डेसिमल के आगे लेना है, ठीक है, जैसे यहां 7 को लिया, यहां 9 को लिया। 100 हो तो दो नंबर्स को आगे लेना, जैसे यहां 7 और 2 दोनों को लिया, यहां 9 और 6 दोनों को लिया। और 1000 हो तो तीन नंबर को आगे लेना, 7, 2 और एक जीरो है पीछे, 7, 2, 0 को आगे ले लिया यहां देखिए, और यहां 3 था तो ये 1, 2, 8, ये तीनों को हमने पॉइंट के आगे ले लिया। ओके, सो लेट्स स्टार्ट द नेक्स्ट एक्सरसाइज, दैट विल बी 4.10, 4.10। सो माय डियर स्टूडेंट्स, हियर वी आर गोइंग टू डिवाइड द फर्स्ट द डिवीजन ऑफ द डेसिमल्स, वी आर गोइंग टू डू इन द 4.10 एक्सरसाइज। ओके, द फर्स्ट क्वेश्चन इज वी हैव टू डिवाइड 7074.2 बाय 14, सो लेट्स डू द थिंग। Okay, so the first is 7, so we have to take the first two numbers together, 70, 14, 5 is 70, beta aata hai, so we will subtract here, aur ye 7 ko hum niche le lenge, but 7 se kaam nahi chalega, hame 4 ko bhi niche lena padega, aur agar dusre ko isko bhi hum niche lete to hame yahan par ek 0 put karna padta, to hum 74 ko saath mein niche ले सकते हैं। तो आफ्टर टेकिंग 74 वी विल राइट 14 5 70 वन मोर टाइम एंड वी विल गेट
4 here. Okay. अब बेटा पॉइंट है ना, तो अब पॉइंट आ गया. अब आप इस पॉइंट के बाद के नंबर को जब नीचे लेना स्टार्ट करोगे ना, तो पहले यहां आप ऊपर में पॉइंट लगाओगे. यहां पॉइंट लगाने के बाद पॉइंट के बाद के नंबर को आप नीचे ले सकते हो. तो 42 बेटा, 43 is 42 माइनस 0, रिमाइंडर कुछ बचा नहीं. तो बेटा आपका डिवाइजर क्या आया, सॉरी कोशेंट क्या आया, यू हैव टू राइट कोशेंट एंड रिमाइंडर ओनली. ओके, सो व्हाट इज योर कोशेंट, इट्स 505.3 और क्या आपका रिमाइंडर है, इट्स 0. ओके, सो इस तरीके से आपको डिवीजन करना है. जैसे ही आपका पॉइंट के बाद का नंबर आपको उतारना हो नीचे, आप पॉइंट जो है बेटा वो आप कोशेंट में लिखोगे, उसके बाद पॉइंट के नंबर को आप नीचे उतार सकते हो. तो डेसिमल कहां लिखना है वही चीज का ध्यान देना, बाकी आपको डिवीजन तो आता ही है माय डियर स्टूडेंट्स. ओके, सो लेट्स डू द सेकंड नंबर सम. तो बेटा सेकंड नंबर क्वेश्चन इज, वी हैव टू डिवाइड 9.9675 बाय 50. ओके, सो व्हाट वी कैन डू बेटा, हम एक नंबर तो यहां पर पहला नंबर, व्हाट इज द फर्स्ट नंबर, इट्स 9 व्हिच इज स्मॉलर देन 15, तो हम ले तो सकते नहीं है. हां हम ऐसा जरूर कर सकते हैं, 15 जीरोस आर 0 माइनस 9. अब मुझे पॉइंट के बाद वाला 9 उतारना है, तो पॉइंट के बाद वाला 9 उतारने के लिए मुझे यहां पॉइंट लगाना पड़ेगा. पॉइंट के बाद की चीज उतारने के लिए पॉइंट लगानी पड़ती, तो बेटा 9 मेरा आ गया. ओके, 15 6 जा 90. ओके, एंड 9 यहां बचा, अब ये 6 हम ले लेंगे यहां. ओके, 15 6 जा वंस अगेन 90, वापस से 6 बचा मेरा, हम बेटा यहां पर 7 उतार लेंगे. ओके, 15 4 जा 60 माइनस 7 इज देयर. ओके, 5 उतार लेंगे. 15 5 जा 75 माइनस रिमाइंडर 0. तो बेटा व्हाट इज योर क्वोशेंट एंड व्हाट इज योर रिमाइंडर, क्वोशेंट इज 0.6645, दिस इज योर आंसर एंड रिमाइंडर इज 0. 0.6645 जो है बेटा दैट विल बी योर आंसर. इस तरीके से आप डेसिमल्स का डिवीजन कर सकते हैं. सो बेटा अभी तक आपने देखा कि किस तरीके से हम डिवाइड कर रहे थे, बट नाउ डिवीजन 10, 100 और 1000 से कैसे किया जाए विदाउट डिवीजन ऑफ आंसर लिखेंगे इसमें, जैसे मल्टीप्लीकेशन में लिखा था वैसे, लेकिन मल्टीप्लीकेशन से बिल्कुल उल्टा काम होता. मल्टीप्लीकेशन में जितना जीरोज होते थे हम राइट टू लेफ्ट ले जाते थे नंबर्स को, हम लेफ्ट टू राइट डेसिमल पॉइंट के अंदर नंबर्स को लेकर के बिल्कुल आएंगे. ओके, तो देखते हैं हम बेटा 10 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा. इफ यू डिवाइड बाय 10 तो द एक नंबर जो है वो लेफ्ट से राइट की तरफ आएगा, मींस आंसर होगा हमारा 33.623. ये 6 को हमने उस साइड से इस साइड लिया है, तो ये बेटा इस तरीके से आंसर होता है. ओके, अब बेटा अगर हम फिर 10 से डिवाइड करें, मींस एक नंबर मेरे को पॉइंट के इधर लाना, यहां तो पॉइंट ही नहीं है, मतलब पॉइंट एकदम लास्ट में है. 5 को जो है ना बेटा हम पॉइंट के इधर लाएंगे, मतलब इसको कैसे लिखेंगे हम, 2062.5 इस तरह से. ओके, अब बेटा 100 है तो दो पॉइंट को मेरे को लेके आना पड़ेगा, दो नंबर्स को हमको उधर से इधर लेके, इधर तो है सिर्फ एक. अब दूसरा नंबर क्या करेंगे, इसके आगे अगर हम जीरो लिख दें ऐसे तो हो गया ना दो नंबर, 09 को हम लेके आएंगे तो बेटा क्या हो जाएगा 0. ये पॉइंट आ गया और ये दोनों नंबर इधर आ जाएंगे 0988. ऑलरेडी 88 था और ये 09 भी आ गया, ये दो नंबर्स को हमने पॉइंट के राइट साइड में लिया है. क्या सो माय डियर स्टूडेंट्स, यहां फिर से 100 से ही डिवाइड करना है हमें. ओके, सो 100 से डिवाइड करने के समय क्या होता है बेटा कि दो नंबर्स को हमें पॉइंट के इस साइड लाना पड़ता है, तो यहां पर 8 और 2 को हम इस साइड पॉइंट के ले आएंगे तो मेरा आंसर हो जाएगा 41.825 इस तरीके से. ओके, नाउ
फिर 1000 से मल्टीप्लाई करना है, मतलब तीन नंबर्स को हमें उस साइड से इस साइड लाना होगा, तो तीन ही है तो उधर कुछ बचेगा नहीं, उधर तो जीरो बच जाएगा और पॉइंट के बाद आ जाएगा ये नंबर्स 4 4 6 2 6 सारे पॉइंट के इधर। ओके ना बेटा, यहां पर ये डिवाइड करना है आपको 1000 से ही, लेकिन है यहां दो ही नंबर और आपको लाना तो तीन है, सो व्हाट वी विल डू, तो ये इसके आगे एक और जीरो अगर हम लगा दे ऐसे तो हो गया ना 0 4 0 तीन नंबर, तो ये तीनों को हम ले आएंगे तो यहां तो कुछ बचेगा नहीं और यहां बचेगा 0 4 0 8 6 2 इस तरीके से, मतलब जितना डिवाइड कर रहे हैं उतने नंबर्स को हम लेफ्ट टू राइट लाते हैं जब हम डिवीजन कर रहे होते हैं, और यही हम मल्टीप्लीकेशन कर रहे होते हैं तो राइट टू लेफ्ट लेके जाते हैं, इतना ही बस हमारा इसमें फर्क है। ओके सो दीज आर इजी डिवाइड में मैंने दो सम्स किए हैं आपके लिए, बाकी के चार आपको खुद करने हैं, बाकी हम लाइजेशन में देख लेंगे, वी विल सी इन द लाइजेशन। ओके सो वेरी गुड, थैंक यू सो मच।